الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم اليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقى ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أبدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين إن الله اصطفى آدم نوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المهراب
في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس وثلاث أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ترجمہ قرآن کا سلسلہ جو روحانی مرکز میں چل رہا ہے اس میں آج سورہ آل عمران کے دو رکو تیسرا اور چوتھا آپ نے سماعت فرمائے آیت نمبر 21 سے لے کے 41 تک. ان کا ترجمہ اور تفسیر ہلکا پھلکا میں آپ کے سامنے پیش ہوں. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول کریم وعلی آلہ وصحابہ اجمعین اما بعد. فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا. آیت نمبر 21 سورہ آل عمران تیسرا پارہ. جو لوگ اللہ تعالیٰ کی آیتوں سے کفر کرتے ہیں اور ناحق نبیوں کو قتل کر ڈالتے ہیں. آیتوں سے کفر کرنا یہ ہے کہ پڑھیں اور عمل نہ کریں, جس میں آج مسلمان بھی مبتلا ہیں. یہ تو بنی اسرائیل کا ذکر چل رہا ہے کہ انہوں نے انکار کیا اور عمل نہ کیا اور ناحق نبیوں کو قتل کیا, مطلب نبیوں کو شہید کیا. اور جو لوگ عدل و انصاف کی بات کہیں انہیں بھی قتل کر ڈالتے ہیں, کیونکہ حق بات لوگوں کو ہضم نہیں ہوتی. اس لیے اکثر ایسا بھی ہوا ہے کہ انصاف کی بات کرنے والوں کو, چاہے انبیاء ہوں یا دائی, انہیں بھی قتل کر دیا. یہود کی تاریخ بھری پڑی. سورہ بقرہ میں بھی آیا تھا کہ انبیاء کو انہوں نے قتل کیا, اپنے وقت کے انبیاء کو. ساتھ میں مومنین کا یہاں ذکر کیا. اللہ نے یہ بڑی فضیلت کی بات ہے کہ انبیاء کے ساتھ حق والوں کا ذکر آیا. یہاں جو لوگ عدل و انصاف کی بات کہیں انہیں بھی قتل کر ڈالتے ہیں. یہی صفات جو آیت نمبر 18 میں اللہ نے اپنے لیے کہی تھی. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آگے 21 نمبر آیت میں لوگوں کے لیے اللہ نے یہی صفت بتائی کہ عدل والے جو ہیں, انصاف کرنے والے, وہ اللہ کے نمائندے ہوتے ہیں. سورہ شورا 15 نمبر آیت میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات کہلوائی کہ میں عدل قائم کرنے کے لیے آیا ہوں. آگے سورہ نساء 135 نمبر میں بھی انصاف کی بات کہو چاہے اپنے خلاف ہی کیوں نہ ہو, یہ بات آئے گی. مطلب عدل انصاف کرنے والا اللہ ہے اور وہ چاہتا ہے کہ ہمارے اندر بھی انصاف کی بات ہو, ہم صاف گواہی دیں, چاہے اپنے رشتہ داروں کے خلاف ہو اور چاہے اپنی ذات کے خلاف ہو. یہاں اللہ نے یہ بات کہی کہ انبیاء کو قتل کر ڈالتے ہیں, جو انصاف کی بات کہیں انہیں بھی قتل کر ڈالتے ہیں. تو اے نبی انہیں دردناک عذاب کی خبر دے دیجئے. یہ تنزیہ اللہ نے کہا, انہیں خوشخبری دے دیجئے کہ انہیں دردناک عذاب ہوگا. ان کے اعمال دنیا و آخرت میں غارت ہیں اور ان کا کوئی مددگار نہیں. کتنے اچھے عمل کر لیں, اگر پوری طرح دین کو قبول کریں تو ٹھیک, ورنہ سارے ان کے جو اچھے اعمال ہیں وہ غارت ہو جائیں گے اگر یہ قاتل ہیں. ہم بھی یہ دیکھیں کہ قتل و غارت کتنا بڑا گناہ ہے. سب سے پہلے اللہ کے ہاں جو حساب کتاب ہوگا وہ عبادات میں نماز کا ہوگا, اور جو اعمال ہیں ویسے دنیاوی ان میں قتل و غارت کا ہوگا. کیا آپ نے انہیں نہیں دیکھا جنہیں ایک حصہ کتاب کا دیا گیا ہے؟ وہ اپنے آپس کے فیصلوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی کتاب کی طرف بلائے جاتے ہیں, پھر بھی ایک جماعت ان کی منہ پھیر کر لوٹ جاتی ہے. مطلب اللہ کی کتاب کو مانتے تو ہیں مگر اس کے فیصلوں پہ عمل کرنے کو تیار نہیں ہے. جو آج ہمارا حال ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ قرآن اللہ کا کلام ہے مگر ہم اس پہ عمل کرنے کو تیار نہیں ہے. ماننے کے باوجود, پتہ ہونے کے باوجود فیصلے نہیں کرتے. پتہ ہے کہ سود حرام ہے پھر بھی اس کا لین دین ہمارے معاشرے میں جاری ہے. یہ ہے کہ منہ موڑ لینا معلوم ہونے کے باوجود. کتاب جو کلام پاک اللہ نے بھیجا ہے اس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ یہ تو یہ تمہارے حق میں حجت ہوگا یا پھر تمہارے خلاف گواہی دے گا. اگر تم نے اسے پڑھا سمجھا عمل کیا پھر تو یہ تمہارے حق میں گواہی دے گا اور تمہیں جنت کی طرف لے جائے گا.
और अगर कहीं खुदा ना खास्ता तुमने सिर्फ इसे मानते रहे कि अल्लाह कलाम है, इसे ना पढ़ा, पढ़ा तो समझा नहीं, समझा तो अमल नहीं किया, और अमल करा भी तो पूरा अमल नहीं किया कि इसके फैसलों को नहीं माना, तो आप यकीन करें कि अल्लाह में आप अल्लाह के यहाँ आपके खिलाफ गवाही देगा। तो आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, इसकी वजह उनका ये कहना है कि हमें तो गिने चुने दिन ही आग जलाएगी, इनकी घड़ी घड़ाई बातों ने इन्हें उनके दीन के बारे में धोखे में डाल रखा है। यहाँ वही बात है जो यहूद कहते थे कि हम अल्लाह के लाडले हैं, दुनिया की कुल उम्र 70,000 साल है, अगर हम दोजख में गए भी तो एक दिन के लिए। आज मुसलमानों ने भी खुद साख्ता दीन बना लिया और इस तरह की बातें करते हैं कि अगर हम गुनाहों की पादाश में गए भी तो दोजख में थोड़े दिनों के लिए। आपने अक्सर सुनी होगी बात, दोजख की आग के बारे में मैं आपको बता चुका कि यहाँ से 69 दर्जे ज़्यादा है, और यहाँ की जो ज़्यादा से ज़्यादा बड़ी आग मैंने खुद देखी भिलाई उधर मध्य प्रदेश में, कि लोहा जो है उसे इतनी तेज़ आग पे इन्होंने तपाया था कि वो पानी की तरह बह रहा था, मैंने खुद देखा, इतनी तेज़ आग थी, उसकी 69 गुना ज़्यादा आग जो है वो दोजख की आग है। तो ये कहना कि थोड़े दिन को चले जाएंगे निकल जाएंगे, ये विशफुल थिंकिंग है, वहाँ जाके ऐसा जल बुने लोग होंगे कि आप तो अंदाज़ा नहीं कर सकते। यहाँ अल्लाह ने कहा कि घड़ी घड़ाई बातें हैं इनकी, तो मुसलमान भी इस मामले से निकले तो बहुत बेहतर है। ये विशफुल थिंकिंग थी इनकी, यहूदियों की, आज बहुत सारे मुसलमानों की, और इसी बातों में इनके उलमा भी लग जाते हैं जिससे कि पक्के हो जाते हैं इन मामलों में। जिस तरह की बातें हमारे यहाँ उड़ाई हुई हैं, लोग अमल से दूर हो जाते हैं ये सोच के कि देखा जाएगा जो कुछ है, इतना आसान नहीं है। तो यहाँ अल्लाह ने ये बात कही कि इनकी घड़ी घड़ाई बातों ने इन्हें दीन के बारे में धोखे में डाल रखा है। दीन ये नहीं है जो ये सोचते हैं, जब ये अकीदा हो तो ईमान तो ख़त्म ही हो जाएगा कि हम थोड़े दिनों के लिए जल के वहाँ से फिर बाहर आ जाएंगे, फिर तो जो मर्जी करते फिरें। आज हमारा भी हाल यही है पूरे माशरे का, इस मतलब बेफिक्री के साथ ज़िंदगी जी रहे कि पता ही नहीं कि हमारे साथ किस तरह की साजिशें हो रही, हमारा किस तरह के हालात बनने वाले हैं, आगे हमें दोजख में क्या क्या भुगतना है, आखिरत में किस तरह का हिसाब होना है, कुछ नहीं पता। तो आगे फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, पस क्या हाल होगा जबकि हम उन्हें उस दिन जमा करेंगे, मतलब क़यामत के दिन, जो आज ज़बान जोरी कर रहे हैं उनका क्या हाल बनेगा वहाँ पर, जिसके आने में कोई शक नहीं क़यामत के आने में, और हर शख्स अपना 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 किया पूरा पूरा दिया जाएगा और उन पर जुल्म ना किया जाएगा। अल्लाह आखरत ज़रूरी है, हर एक को कन्फर्म है, कितनी ही डिस्कवरी हो जाए, लेकिन मौत को सब मानते हैं कि मौत आना बरहक है, अब सबको आएगी, किसी भी मज़हब का किसी भी अकीदे का, ये कन्फर्म है बात कि हिसाब किताब बहुत ज़रूरी है। यहाँ हम अपनी मर्जी से नहीं आए थे, जिसकी मर्ज़ी से आए लाजमी किसी मिशन के तहत उसने भेजा हमें यहाँ, उस मिशन को अगर हम पूरा नहीं करेंगे तो लाजमी सवाल जवाब हमारे से होने ही होने हैं। तो ये बात जहनों में रखें क्लियर कट बिल्कुल, कि हमें हिसाब भुगतना है। ये अब जो दो आयतें आ रही हैं 26 और 27, इनमें अल्लाह की अजमत शान करीमी और उसके इख्तियारात का बयान है, बहुत खूबसूरत मुकाम है कुरान का। आयत नंबर 26, आप कह दीजिए कि ए ला, ए तमाम जहानों के मालिक, तू जिसे चाहे बादशाही दे और जिसे चाहे सल्तनत छीन ले, जिससे चाहे सल्तनत छीन ले, मतलब बादशाहत का मालिक अल्लाह है, जिसे यहाँ चाहे बादशाहत दे दे, जैसे ईरान रोम वगैरह की हुकूमत छीन के हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे दी थी, और उस फिर मुसलमानों की गुनाहों की वजह से उनसे छीन के, अल्लाह की दूरी की वजह से, दीन से दूरी की वजह से मुसलमानों ने छीन के अंग्रेज़ों को दे दी। तो ये सब अल्लाह के हाथ में, किसे बादशाहत देनी, किसे इज्जत देनी, वो सब इज्जतों का मालिक भी वही है और बादशाहतों का मालिक भी वही है, और तू जिसे चाहे इज्जत दे और जिसे चाहे जिल्लत दे, तेरे ही हाथ में सब भलाइयां हैं, बेशक तू हर चीज़ पर कादिर है, मतलब पुर खैर भी खैर ही खैर, सारा इख्तियार अल्लाह के हाथ में है। कई बार इंसान अपने लिए शर समझता है किसी चीज़ को, लेकिन उसमें भी अल्लाह की तरफ से खैर ही होती है। मान लो अगर आपका किसी डॉक्टर ने ये देखा कि आपको गले में कैंसर हो रहा है और वो बहुत बड़ा आपका ऑपरेशन करे, तो लगने को तो ऑपरेशन है काट फाट हो रही, लेकिन आपके लिए उसमें खैर छुपी हुई है कि आपके उस ऑपरेशन के बाद अल्लाह आपको ज़िंदगी देता है, तो इसमें भी खैर है, हालांकि लग रहा है कि इतना बड़ा ऑपरेशन इसका हो रहा, तो नफे नुकसान का मालिक अल्लाह ही है। मगर हमेशा इंसान को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक से भी बात साबित है, बुजुर्गान दीन भी ये कहती हैं कि नफ़ा जो है कि वो अल्लाह की तरफ लगाना चाहिए,
जितनी भी भलाइयाँ हैं और जितनी भी बुराइयाँ हैं या नुकसान हो, वो सब अपने नफ्स की तरफ, शैतान की तरफ मंसूब करनी चाहिए। यही सुन्नत रसूल है, उसे अपना शर समझना चाहिए कि हमारी तरफ से, हमारी करतूतों की वजह से ये चीज़ें आ रही, तेरे ही हाथ में सब भलाइयाँ हैं, बेशक तू हर चीज़ पर कादिर है। तू ही रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में ले जाता है, तू ही बेजान से जानदार पैदा करता है, तू ही जानदार से बेजान पैदा करता है, तू ही है कि जिसे चाहता है बेशुमार रोजी देता है। यहाँ मिसाल दी, जैसे अंडा मुर्गी की मिसाल आपने बहुत बार सुनी होगी, जैसे अंडे से, अंडे में जान नहीं होती मगर उससे चूज़ा बरामद हो जाता है, इसी तरह से चूज़ा बड़े होकर मुर्गी बन के बेजान अंडा देता है, वो जानदार होती है मुर्गी। ऐसी बहुत सारे मौके हमने खुद देखे, मेरी अपनी आंखों के सामने हैं कि आलिमों के घर जाहिल पैदा होते रहे, और जैसे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के यहाँ उनका बेटा पैदा हुआ और जाहिलों के यहाँ आलिम भी पैदा हुए। जैसे कुरान में जिक्र है इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जो वालिद था वो काफिर था, उनसे इतने बड़े नबी को जन्म दिया अल्लाह ने उसके ज़रिए कि वो खलीलुल्लाह कहलाए। तो ये सारी मामले अल्लाह के हाथ में हैं, कब बेजान से जानदार पैदा कर दे। ऐसी मुर्दा कौम को उरूज दे दे, ज़िंदगी दे दे, उरूज वालों को सवाल दे दे, जलील कर दे, ये सब अल्लाह ने अपने हाथ में रखा हुआ है। यहाँ उसी बात का जिक्र किया कि रात को दिन में दाखिल करता है, दिन को रात में ले जाता है, मतलब रात दिन का जो निज़ाम है वो भी अल्लाह की कुदरत की निशानियों में से एक है। और आखिर में कहा जिसे चाहता है बेशुमार रोजी देता है, राजिक भी वही है, उसका हिसाब किताब रखने वाला भी वही है। ये जो हमारे यहाँ रिजक बंधवाने की बातें होती हैं कि फ़लाँ ने मेरा रिजक बंधवा दिया, ये शिर्क है मेरे हिसाब से। तो कुरान में अल्लाह क्लेम ये करता है कि रिजक किसी को ज़्यादा दूँ किसी को कम दूँ मेरे हाथ में, और हम ये कहते हैं कि जादूगर ने हमारा रिजक बंधवा दिया, ये आप अल्लाह की इस आयतों पर उंगली उठा रहे हैं। इसलिए कभी भी ये बात ना सोचें, रिजक का कम ज़्यादा होना भी आपकी आजमाइश का हिस्सा है, बस आपने सब्र से वो ये वक्त निकाल देना है। 28 नंबर आयत, मोमिनों को चाहिए कि ईमान वालों को छोड़कर काफिरों को अपना दोस्त ना बनाए। ये सख्त आयत है, थोड़ी सी समझना बहुत ज़रूरी, क्योंकि आगे इसमें फरमाया अल्लाह ने, और जो ऐसा करेगा वो अल्लाह ताला की किसी हिमायत में नहीं मगर ये कि उनके शर से किसी तरह बचाव मकसूद हो। मतलब वक्ती दोस्ती, अच्छा अखलाक तो ठीक है मगर पुष्ट पनाही ना हो, क्या आपको दिली दोस्ती और इस तरह का मामला ना हो कि आप उनके लिए अपनी जान दे दें, उनके लिए साजिशें करने लगें मुसलमानों के ख़िलाफ़। ये बड़े गुनाह की बात है। हुस्ने सलूक तो इस उम्मत को पूरी मखलूक के साथ, चाहे इंसान हो जानवर हो, लेकिन दिली दोस्ती जो है वो अल्लाह के दुश्मनों से किसी भी कीमत पर ना हो, वो सिर्फ मोमिनों से होनी चाहिए आपकी, वरना आपका अल्लाह से ताल्लुक़ ख़त्म हो जाए। अगर अल्लाह के दुश्मन हो, आप खुद सोचें, आपके किसी रिश्तेदार का कोई बहुत बड़ा दुश्मन हो, अगर आप उससे दुश्मन दोस्ती करने लगे तो आपका रिश्तेदार आपको दुश्मन समझने लगेगा। तो अल्लाह के जो दुश्मन हैं अगर आप उनसे दोस्ती करोगे तो अल्लाह भी आपको अपना दुश्मन समझने लगेगा। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आपका ताल्लुक अल्लाह से बना रहे। इसके लिए आपने वक्ती दोस्ती तो है कि अल्लाह ने कुरान में आगे यहाँ खोल भी दी थी आयत में बात, मतलब काफिरों का, काफिरों से, अल्लाह के दुश्मनों से आपका कोई ताल्लुक ना हो। यहाँ अल्लाह ने कहा कि अगर ये उनके शर से किसी तरह बचाव मकसूद हो तो इजाज़त है, मतलब बाज़े वक्त खुले मुकाबले का मौका ना हो तो वक्ती तौर पे तो ये ठीक है, मगर कल भी रिश्ता ना हो, फंसा हुआ मोमिन हो, बचाव के लिए वक्ती दोस्ती दिखावा कर सके तो बिल्कुल उसकी इजाज़त है, गुंजाइश है, मगर पसंदीदा ये भी नहीं है। और अल्लाह ताला खुद तुम्हें अपनी ज़ात से डरा रहा है, मतलब अल्लाह अपना खौफ अता करे हम लोगों को। हमें दुआ भी करनी चाहिए कि तमाम खौफ हमारे दिलों से निकल जाए, सिर्फ अल्लाह का खौफ रह जाए और अल्लाह ताला ही की तरफ लौट कर जाना है। कह दीजिए कि ख्वा तुम अपने सीनों की बातों को छुपाओ, ख्वा जाहिर करो, अल्लाह ताला बहरहाल जानता है, आसमानों और ज़मीन में जो कुछ है सब उसे मालूम है, और अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। मतलब हमारी नीयतें, हमारी सोच, हमारा अमल सब अल्लाह के सामने है। एक दूसरे से तो हम छुप सकते हैं, बच सकते हैं, कोई भी अमल इस तरह करें कि लोगों से छुपाना चाहें छुप जाएं, मगर अल्लाह से नहीं बच सकते। वो हमारे दिलों के वसवसों को, हमारे ख्यालात को, हमारी तन्हाइयों को जानता है। मैं एक जुमला यहाँ कह दूँ, आपकी जो सोच आपकी तन्हाई में है वही आपका मकसद है, वही आपकी आखिरत है। अपनी तन्हाइयों को टटोलें, उन्हें देखें कि अगर वो साफ़ सुथरी नहीं है तो उन तन्हाइयों को साफ़ करें, वही आपका मकसद है।
वही आपके लिए आगे कारमत होंगी। अगर आपकी तन्हाइयाँ यहाँ पाक होंगी तो आप यकीन करें आपकी आखिरत पाक है, अगर आपकी तन्हाइयाँ नापाक हैं तो आपकी आखिरत भी नापाक है, क्योंकि आपकी तन्हाइयों का साथी आपका अल्लाह है। वहाँ अगर आप वाकई अल्लाह वाले हैं और वाकई आप जो काम कर सकते हैं, गुनाह कर सकते हैं, और आप उस इस वजह से बचे हुए हैं कि अल्लाह मुझे देख रहा है, तो लाजमी आपका हिसाब इसी तरह से होगा। डरने वालों में आपका नाम लिखा जाएगा कि अल्लाह ने अपना खौफ ही नहीं अता किया। तो यहाँ अल्लाह ने ये बात कही कि अल्लाह को सब मालूम है आपकी नियत, सोच, अमल क्या है, कौन सा अमल आप किस नियत से कर रहे हैं, किसे दिखाने के लिए, किसकी खुशनुदी हासिल करने के लिए कर रहे हैं, सब उसे पता है। जिस दिन हर नफ्स यानी कि हर शख्स अपनी की हुई नेकियों को और अपनी की हुई बुराइयों को मौजूद पा लेगा, मतलब सब कुछ पेश होगा। सूरह ज़िलज़ाल में आया है कि वो मैं यामल मिसकाल ज़र्रतिन यरा वो मैं यामल मिसकाल शर्रतिन यरा शर्रतिन खैरिन यरा, मतलब बहुत पूरी आयत है, मेरे साइन जहन में नहीं आ रही। वमई यामल मिसकाल ज़र्रतिन खैरिन यरा, हाँ वमई यामल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रतिन यरा। तो वहाँ यही जिक्र किया कि तमाम बुराइयों को मौजूद पालेगा और तमाम अच्छाइयों को मौजूद पालेगा जो उन्होंने यहाँ किया होगा, वही जिक्र यहाँ अल्लाह ने किया है। आरजू करेगा कि काश उसके और बुराइयों के दरमियान बहुत ही दूरी होती, मतलब हर इंसान ये चाहेगा कि मैं इसे देख भी ना पाता इन बुराइयों को, अपनी मेरी नज़र भी ना पड़ती इन पर, काश उसके और बुराइयों के दरमियान बहुत ही दूरी होती, अल्लाह ताला तुम्हें अपनी ज़ात से डरा रहा है और अल्लाह ताला अपने बंदों पर बड़ा ही मेहरबान है, क्योंकि वो चाहता है कि हमारी आखिरत ख़राब ना हो। कुरान में उसने कहा है कि मुझे क्या पड़ी है कि मैं तुम्हें अज़ाब दूँ। तो बार बार नबी भेजना, बार बार किताबें भेजना, समझाना, डरावे देना अपने बंदों के भले के लिए है, वो बहुत शफ़क़त करने वाला है। अपनी मिसाल भी 70 माओं की मोहब्बत से देता है कि अपने एक बंदर से, एक अपने बंदे से 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है, इतना शफीक और मेहरबान है। वही सिफत यहाँ बयान की अल्लाह ने कि वो बड़ा ही मेहरबान है। दूसरा रुकू शुरू होता है आज का, कह दीजिए अगर तुम अल्लाह ताला से मोहब्बत रखते हो तो मेरी ताबेदारी करो, खुद अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करेगा। ताबेदारी यानी इत्तबा करो, आइडियल रसूलुल्लाह होने चाहिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा होनी चाहिए। तो अल्लाह की मोहब्बत पाने के लिए, अल्लाह से मोहब्बत करने चलें तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करनी पड़ेगी, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करने लगेगा। ये जुमला कुरान का बड़ा अजीब व गरीब है, बड़ी मोहब्बतों वाला, कि अगर हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करें तो अल्लाह हमसे मोहब्बत करने लगेगा। रसूलुल्लाह की मोहब्बत हमें अल्लाह की मोहब्बत दिला देगी। अगर हम वाकई अल्लाह की मोहब्बत का दावा करते हैं तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के साथ पूरा पूरा मामला करना पड़ेगा हमें। सूरह बकरा की 165 नंबर आयत में मोमिनीन के बारे में अल्लाह ने उनकी सिफत ये बयान की है कि इनकी सबसे ज़्यादा जो मोहब्बत होती है वो अल्लाह के लिए होती है, शदीद मोहब्बत। इताअत तो चंद कामों में होती है, ये करो ये ना करो, मगर जो इत्तबा है वो पूरी ज़िंदगी के लिए होती है। इसीलिए इत्तबा और इताअत दोनों ज़रूरी है। इबादत अल्लाह की, तरीक़ा रसूलुल्लाह का, कुरान अल्लाह का है लेकिन रसूलुल्लाह लेके आए, अहकाम अल्लाह के, तशरीह बयान की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में। कोई आयत आप समझ नहीं सकते जब तक रसूल पाक की आपके सामने अहादीस ना हो। कुरान ने सिर्फ सलात कायम करने का हुक्म दिया, कैसे कायम करनी है, कितनी पढ़नी है, कब पढ़नी है, क्या वक्त होगा, कितनी रकात होगी, कब सलाम फेरना है, सब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताया। निकाह हो, तलाक हो, जनाजा हो, हर चीज़ के बारे में आप मजबूर हैं, मोहताज हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के। कुरान, अगर अल्लाह पाक सब कुछ कुरान में भेजता तो कुरान इतना ज़खीम होता कि लोग उठा भी ना पाते। तो साथ में एक बड़ा जंगल हदीसों का भेजा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए, जिससे आपकी ज़िंदगी आसान हो। तो यहाँ अल्लाह ने यही बात कही कि इत्तबा रसूल की करोगे तो अल्लाह की मोहब्बत, आप अल्लाह की शरीयत में दाखिल हो जाओगे, अल्लाह की शरीयत को मतलब फॉलो करने वाले बन जाओगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह की दोनों की इताअत जुड़ी हुई है। कुरान में अल्लाह ने जगह जगह ये बात कही, इबादात हो, मामलात हो, या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रवैया हो, हुजूर की हरकतें हो, खुलिया हो, लिबास हो, मतलब हर चीज़ हमें हुजूर की लेनी है, तब हम सही इबादत के मफहूम को समझ पाएंगे, तब हम बंदगी के मफहूम को समझ पाएंगे। कह दीजिए अगर तुम अल्लाह ताला से मोहब्बत रखते हो तो मेरी ताबेदारी करो, खुद अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारे गुनाह माफ़ फरमा देगा।
और अल्लाह ताला बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। कह दीजिए कि अल्लाह ताला और रसूल की इताअत करो, और अगर ये मुंह फेर लें तो बेशक अल्लाह ताला काफिरों से मोहब्बत नहीं करता। मतलब इताअत वो है कि जो हुक्म मिले उसे करना है, इत्तबा पैरवी को कहते हैं, वो है जो क्या मतलब क्या करते थे हुक्म हो फिर भी ढूंढ ढूंढ के सुन्नतों पर अमल करना। आपको जो हुक्म मिले हैं उनके अलावा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हरकतों को ढूंढना, उनकी चाहत में उसी तरह से आपको हरकतें करनी। जैसे मैंने आपको पिछले हफ्ते बताया था कि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अगर क़ज़ाए हाजत सफ़र में आती तो रोक लिया करते थे कि आगे वो मुकाम आने वाला है जहाँ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह से क़ज़ाए हाजत से फारिग हुए थे। कई बार ऐसा भी हुआ है कि हज़रत उमर एक जगह बैठे ऐसे जैसे क़ज़ाए हाजत के लिए बैठे हों और ऐसे उठ के खड़े हो गए, जब सहाबा ने देखा ना इन्होंने इस्तंजा किया ना इन्होंने कोई इस तरह क़ज़ाए हाजत से फारिग हुए तो मालूम कर लिया। तो बताया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार इस जगह सफ़र के बीच में क़ज़ाए हाजत से फारिग हुए थे। ये मोहब्बत थी। हमारे माशरे में तो ये कह के छोड़ दिया जाता है ये सुन्नत है, लेकिन वो ये कह के पकड़ लिया करते थे सहाबा किराम की सुन्नत है, कैसे छोड़ दें। हालांकि हिसाब किताब हमसे सिर्फ फ़र्ज़ों का होना है, लेकिन सुन्नतों को आप कंपलसेशन समझें, आपके जो फ़र्ज़ों में कमी रह जाएगी वो आपकी सुन्नत है उसे पूरा करा देगी। तो यहाँ हमें कोशिश ये करनी है कि जैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी गुजारी है, हुजूर ने कभी मकान नहीं बनाया, हुजूर ने कभी 40 साल की उम्र में जब नबूवत का ज़हूर हुआ उसके बाद मौज के लिए वक्त नहीं लगाया, जो भी बैतुल माल से बंधा हुआ था बस कोशिश कोई नहीं की। मतलब आप लोगों को मना नहीं करके गए, मगर मैं आपको इत्तबा बता रहा हूँ कि इत्तबा है क्या। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी इतना माल ही नहीं इकट्ठा होने दिया कि ज़कात वाजिब हो, मतलब ज़कात का वजूब ही नहीं होने दिया। आज भी मेरी नज़र में ऐसे लोग हैं कि जो अपने ऊपर ज़कात नहीं होने देते, इतना माल उनके पास आता है, मैंने खुद उन्हें अपने आँखों से बांटते हुए देखा कि उनके ऊपर ज़कात वाजिब नहीं होती। ऐसे ऐसे लोग अभी दुनिया में हैं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवाने ये हैं असल में, जो सही मायनों में आशिक़ रसूल हो। तो यहाँ मोहब्बत का मामला जो है, रसूल की इताअत का मामला, रसूल की इत्तबा, वो सब आपको अल्लाह तक पहुँचा देगी इंशाअल्लाह। कह दीजिए अगर अल्लाह ताला और रसूल की इताअत करो, अगर ये मुंह फेर लें तो बेशक अल्लाह ताला काफिरों से मोहब्बत नहीं करता। तुम्हारी माने ठीक ना माने तो कोई बात नहीं, तुम्हें सिर्फ हमने बताने के लिए भेजा है, तुम्हारे ऊपर कोई किसी किस्म का दबाव नहीं है कि इसका हिसाब किताब तुमसे होगा अगर ये नहीं मानते। बेशक अल्लाह ताला ने तमाम जहान के लोगों में से आदम अलैहिस्सलाम को, नूह अलैहिस्सलाम को, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ख़ानदान और इमरान के ख़ानदान को मुंतखब फरमा लिया। मतलब ये सब नबूवत के घराने थे जिनका नाम यहाँ आया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम भी इमरान था, मगर यहाँ क्योंकि आगे हज़रत मरियम का जिक्र आने वाला है तो हज़रत मरियम के वालिद का नाम भी इमरान था। तो यहाँ जो ज़्यादातर मुफस्सरीन का ख्याल है वो हज़रत मरियम के वालिद का ही नाम यहाँ पर लिया गया और इमरान के ख़ानदान वालों का, हो सकता है कि हज़रत मूसा के वालिद का हो, लेकिन यहाँ ज़्यादा चांस जो है हज़रत मरियम के वालिद। तो इसलिए बीबी मरियम के वालिद का जिक्र क्योंकि अगली आयत में आ रहा, आगे सुने कि ये सब आपस में एक दूसरे के नस्ल से हैं और अल्लाह ताला सुनता जानता है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलादों में से थे, इन्हीं में से तसलसल से पैदर पे नबी आते रहे, तो उनका जिक्र यहाँ अल्लाह ने किया। जब इमरान की बीवी ने कहा कि ऐ मेरे रब, हज़रत मरियम की माँ, मेरे पेट में जो कुछ है उसे मैं तेरे नाम आज़ाद करने की नज़र मानती हूँ, मतलब तू मेरी तरफ से कबूल फरमा, यकीनन तू खूब सुनने वाला और पूरी तरह जानने वाला है। मतलब यहाँ एक औरत ने अपने पेट में जो उस टाइम कंसीव किया हुआ था उस बच्चे को अल्लाह के नाम नज़र किया, उनके यह ख्याल था कि बेटा पैदा होगा और वो दीन के काम आएगा। तो यहाँ उन्होंने कहा कि मैं नज़र करती हूँ तेरे, तुझे मेरी नियत पता है, क्योंकि वो सोचती थी कि लड़का होगा, उसका जिक्र आगे आएगा। यहाँ लड़की थी उनके पेट में तो उसे भी नज़र किया ना कि औलाद को, तो वो बेटा हो या बेटी हो। तो यहाँ उन्होंने ये बात कही कि तेरे नाम आज़ाद करती हूँ, मतलब दुनिया की जिम्मेदारियों का बोझ उस पर ना डाल, वो आज़ाद उसे खालिस तेरे लिए करती हूँ, तेरे दीन के लिए। तो यहाँ अगली आयत में जब ये बताया गया कि वो बच्ची थी, जब बच्ची को जना तो कहने लगी कि परवरदिगार मुझे तो लड़की हुई, अल्लाह ताला को खूब मालूम है कि क्या औलाद हुई है, और लड़का लड़की जैसा नहीं, क्योंकि वो सोचती थी कि लड़का होगा
उसे दीन के लिए वक्फ कर दूंगी। ये भी अल्लाह वालों की सिफत है कि औलाद को अब सोचे पहले पैदा होने से पहले कि हम दीन की दाई बनाएंगे। हम भी जो दम करते हैं यहाँ औरतों पे, उन पे ये दुआ हमारी ज़रूर होती है, हमारे उस्ताद ने सिखाई कि अल्लाह इसके पेट में जो बच्चा है उसे दीन का दाई बना। तो आप भी अपनी औलादों के लिए ज़रूर दुआ किया करें कि अल्लाह इन्हें दीन का दाई बनाए, जिससे कि दीन कायम दायम रहे और हमेशा फलता फूलता रहे, इस तरह की औलादें पैदा होती रहें कि जो दीन के काम आने वाली हों। तो यहाँ अल्लाह ने इस आयत में बात कही कि लड़की जैसा लड़का नहीं, मतलब जो ये लड़की अल्लाह ने दी है इस जैसा मोहतरम लड़का नहीं हो सकता, इसकी ऐसी शान है, अल्लाह को पता है कैसी लड़की है। बीबी मरियम के बारे में यहाँ उनकी शान बयान हो रही है इस आयत में। तो यहाँ अल्लाह ने कहा कि मैंने इसका नाम मरियम रखा, मैं इसे और इसकी औलाद को शैतान मरदूद से तेरी पनाह में देती हूँ। ये बीबी मरियम की वालदा का जुमला है कि मैंने इसका नाम मरियम रखा और मैं अपनी हिफाजत छोड़ के तेरी हिफाजत में से देती हूँ कि अब तू इनकी हिफाजत करना, इसकी भी और इसकी आने वाली औलाद की भी। मतलब शैतान के डर से माँ को जो है बच्चों के पेट में शैतान का डर होना चाहिए कि मेरे पेट में जो बच्चा है इसे शैतान मरदूद से किसी तरह अल्लाह हिफाजत में ले लें। तो अपने पेट पे रख के दुआ भी करा करें माएँ, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम भी पढ़ा करें पेट पे हाथ रख के, इससे बच्चा जो है वो शैतान मरदूद की से इंशाल्लाह अल्लाह की पनाह में आ जाएगा। बस उसे उसके परवरदिगार ने अच्छी तरह कबूल फरमा लिया और उसे बेहतरीन परवरिश दी, मतलब आलम उमदा तरीके से अल्लाह ने अपनी निगरानी में पाला हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम। उसकी खैर खबर लेने वाला ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम को बनाया, हज़रत ज़िक्रिया नबी भी थे और इनके खालू भी थे हज़रत मरियम के, तो उन्हें सरपरस्त बनाया अल्लाह ने। उसकी खैर खबर लेने वाला ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम को बनाया, जब कभी ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम उनके हुजरे में जाते उनके पास रोज़ी रखी हुई पाते। अल्लाह ने कबूलियत के बाद उन्हें अलग हुजरा दे दिया था बीबी मरियम को, मतलब वक्फ हो गई थी वो, जैसे मस्जिद में हुजरे होते हैं। तो उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी, क्योंकि उनकी माँ ने नज़र मानी थी, तो जब भी हज़रत मरियम के हुजरे में जाते हैं हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम तो वहाँ बेमौसम के फल देखते, इस इल्म व हिकमत की बातें देखते, उनसे सुनते, तो इन्हें अजीब व गरीब ये लगता कि इसका तो कोई पढ़ाने वाला भी नहीं है और ये बेमौसम के फल इसके पास कहाँ से आ रहे हैं, कोई लाने वाला भी नहीं है। तो उन्हें बड़ा ताज्जुब होता, तो उन्होंने वहाँ पूछा, वो पूछते कि ऐ मरियम ये रोज़ी तुझे कहाँ से आई। वो जवाब देती कि ये अल्लाह ताला ने के पास से है, बेशक अल्लाह ताला जिसे चाहे बेशुमार रोज़ी देता है, मतलब ये उसकी रहमत है, जब जिसे जहाँ जितनी चाहे दे देता है। 38 नंबर आयत, उसी जगह ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने अपने रब से दुआ की, कहा कि ऐ मेरे परवरदिगार मुझे अपने पास से पाकीज़ा औलाद अता फरमा, बेशक तू दुआ का सुनने वाला है। ये बहुत मशहूर दुआ है औलाद के लिए, बहुत अक्सर बुजुर्ग बताते हैं। 38 नंबर आयत है सूरह आले इमरान की, मतलब वहाँ उनकी चौखट पर खड़े होकर ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने दुआ की, हालांकि ये खुद नबी थे और वो गैर नबी थी, वो तो वलियाँ थी, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम नबी तो नहीं थी, लेकिन एक नबी से अल्लाह ने वहाँ दुआ कराई। ये सुन्नत बना दिया उम्मतों के लिए कि जो औलिया अल्लाह हैं, जो अल्लाह वाले हैं, उनकी चौखटों पे खड़े होकर दुआ करना। जो बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि मज़ारों पे जाके जो दुआ करते हैं लोग, मज़ार पे जाके अल्लाह से दुआ करना नबी की सुन्नत है। अगर आप किसी मज़ार पर पहुँचते हैं या किसी अल्लाह वाले के चौखट पर पहुँचते हैं जिंदा बुज़ुर्गों में भी, और वहाँ खड़े होकर आप दुआ करते हैं, तो ये एक नबी की सुन्नत है, क्योंकि वहाँ अल्लाह की रोज़ी उतरती है, अल्लाह की हिकमत इल्म बेमौसम के वहाँ फल उतरते हुए देखे एक नबी ने, तो उनकी तबीयत चाही, हालांकि 100 साल के बूढ़े थे, बीवी बांझ थी, आगे जिक्र आने वाला है, लेकिन वहीं दुआ की। दिल में जो एक ख्वाहिश थी औलाद की वो फूट पड़ी देख के कि अल्लाह जब इसे ये सब कुछ दे सकता है, ये हसद नहीं है, ये अल्लाह पे तवक्कल भरोसा और उसकी हिकमतों को मांगना है। तो उसका जिक्र आगे आने वाला है। उसी जगह ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने अपने रब से दुआ की कि ऐ मेरे परवरदिगार मुझे अपने पास से पाकीज़ा औलाद अता फरमा, मतलब दुआ में जब भी औलाद मांगो तो नेक अमाल नेक औलाद मांगो, यहाँ इस बात का भी इशारा है कि मुझे अपने पास से पाकीज़ा औलाद अता फरमा। तो अल्लाह नबी के ज़रिए हमें दुआ का तरीका भी सिखा रहे हैं कि हमें किस तरह की दुआ करनी चाहिए। तो ये जो इन्होंने वहाँ दुआ की है, ये अल्लाह वालों की चौखट पे दुआ करना सुन्नत रसूल बन गया, एक रसूल के ज़रिए अल्लाह ने दुआ कराई, बेशक तू दुआ सुनने वाला है, बस
फरिश्तों ने उन्हें आवाज दी जबकि वो हुजरे में खड़े नमाज पढ़ रहे थे। इनका भी अपना अलग हुजरा था जहाँ वो इबादत करते थे नबी थे, तो वहाँ जब वो हुजरे में नमाज पढ़ रहे थे तो नमाज पढ़ते वो कोई आके फरिश्तों ने आवाज़ दी, उन्हें खुशखबरी सुनाई, मतलब पैदाइश तो इनकी मौजूदा थी। याहिया सलाम आगे जिक्र आएगा, उनका नाम याहिया रखा था इनकी औलाद का। यहाँ जो खुशखबरी दी उन्होंने कि हुजरे में खड़े नमाज पढ़ रहे थे कि अल्लाह ताला तुझे याहिया की यकीनी खुशखबरी देता है जो अल्लाह ताला के कलमे की तस्दीक करने वाला सरदार ज़ब्त नफ्स और नबी है, नेक लोगों में से है। याहिया अलैहिस्सलाम की पैदाइश भी मौजूदा ही है क्योंकि ये आम कानून से अलग हटके है। बूढ़े ज़ईफ़ वालिद 100 साल की उम्र के और हमेशा की बांझ माँ, तो उनसे याहिया अलैहिस्सलाम पैदा हुए। ये भी एक मौजूदा है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का, और नाम भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रखा आसमानों में याहिया, जबकि इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था कि अल्लाह खुद नाम रखे और उसका ऐलान करे। नाम तो सारे अल्लाह ने रखे नबियों के, मगर ऐलान पहली बार कुरान में याहिया अलैहिस्सलाम का ही आया। तो और उनकी सिफत जो पहली किताबों में नबियों की किरदार पे उंगली उठाई जा रही थी, मतलब तौरात में इंजील में लोगों ने तहरीफ करके नबियों के बारे में उल्टे सीधे किस्से छड़ लिए थे, यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन नबियों के बारे में बताया कि पिछले जितने भी नबी हैं उन पर जो कीचड़ उछाली जा रही थी उन सबके किरदार को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ बयान किया कि नबी जो होते हैं वो सरदार होते हैं, जब्त करने वाले होते हैं नफ्स को और नेक होते हैं। तो यहाँ अम्बिया की सिफत अल्लाह ने बयान की, कहने लगे ऐ मेरे रब मेरे यहाँ बच्चा कैसे होगा, मैं बिल्कुल बूढ़ा हो गया हूँ और मेरी बीवी बांझ है। ये जिक्र है वो जो मैं बता रहा हूँ आपके कि इनकी विलादत जो थी वो एक मौजज़ा ही थी। फरमाया इसी तरह अल्लाह ताला जो चाहे करता है, मतलब इन्हें लगा कि मेरे यहाँ कैसे बच्चा होगा, रिकन्फर्म किया अल्लाह से, खुशी में भी ताज्जुब में भी समझना चाहा कि कैसे होगा बच्चा, कि मैं तो हमेशा से हमेशा मेरी बीवी बांझ है और मैं इतना बूढ़ा हो चुका कि मेरे अंदर तो दम ही नहीं रहा। तो यहाँ जो है उनकी नज़र असबाब पर थी, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि अल्लाह इसी तरह जो चाहे करता है, असबाब हो तब भी चाहे तो ना दे किसी को, तमाम असबाब होने के बावजूद हमारे पास बहुत सारे ऐसे जोड़े आते हैं जिनकी तमाम रिपोर्ट जो है वो क्लियर हैं, अच्छी हैं, मतलब मर्द में भी स्पर्म बन रहे होते हैं, औरत में भी अंडे बन रहे होते हैं लेकिन औलाद नहीं होती। और ऐसे भी मौजदे हमारे अपने सामने हुए कि लोगों को डॉक्टरों ने मना कर दिया कि औलाद नहीं होगी, औलाद हो गई। मेरे अपने ब्रदर के 2 बच्चे जो हैं वो तो उन्होंने किसी टेक्निक से डॉक्टरों से कराए, लेकिन तीसरा बच्चा 15 साल के बाद कुदरती अल्लाह की तरफ से, जबकि कोई उम्मीद ही नहीं थी। ऐसे बहुत सारे केस मेरे पास आते रहते हैं कि डॉक्टर ने उन्हें मना कर दिया कि तुम्हारे कीटाणु नहीं बनते, तुम्हारे नले बंद हैं, तुम्हारे अंडे मैच्योर नहीं होते, उसके बाद अल्लाह ने प्रेगनेंसी दी। उनकी तस्बीहात, उनकी नमाजें, उनका मांगना, उनकी कुर्बानियाँ, उनकी जस्तजू, उनका अल्लाह पे तवक्कल, तो सब कुछ कर सकता है अल्लाह, बेशक वो मुर्दों में जान डाल देता है। यहाँ अल्लाह ने वही बात कही कि अगर असबाब कुछ भी हो, सारे इख्तियार करें तब भी वो दे सकता है, ना करें तब भी वो दे सकता है। साइंस जो है मेडिकल, मतलब धरे के धरे रह जाते हैं कई बार मामले में। आज की आखिरी आयत, कहने लगे परवरदिगार मेरे लिए इसकी कोई निशानी मुकर्रर कर दे। फरमाया निशानी ये है कि 3 दिन तक तू लोगों से बात ना कर सकेगा, सिर्फ इशारे से समझाएगा। तू अपने रब का जिक्र कसरत से कर और सुबह शाम उसकी तस्बीह बयान करता रहे। ये यहाँ जब उन्होंने पूछा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम के कि मुझे कैसे पता लगेगा, तो यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बताया कि कुव्वत गोयाई जो है वो 3 दिन के लिए सल्व कर ली जाएगी। जब ये कैफियत तेरे ऊपर तारी हो जाए तो तू समझ लेना कि बच्चे का हिसाब तेरा हो गया, जब ये तू बोल ना पाए कि आगे विलादत का मामला है। यहाँ जिक्र किया अल्लाह ने कि सिर्फ इशारे से समझाएगा, मतलब नबूवत का फरीदा जो अंजाम देना है, तबलीग नहीं छोड़नी किसी भी कीमत पे, जबान काम नहीं करेगी तो हाथों से काम लेना है, इशारों से काम लेना है, और अपने रब का जिक्र भी कसरत से करना है। अगर जबान काम नहीं कर रही तो दिली दिल में करना है, सुबह शाम उसकी तस्बीह बयान करनी है, मतलब दुआ का, जिक्र का, तस्बीह करने का, दुआ के आदाब, औलाद के लिए दुआ कैसे करें, कैसे यकीन रखें अल्लाह के साथ, कैसा मामला अपना रखें, सारा हवाला यहाँ आ गया इस आयत में। यह आज की आखिरी आयत थी। अल्हम्दुलिल्लाह 4 रुकू आज आल इमरान के पूरे हो गए।